ये हमदान अपने फ़िशिंग रॉड के साथ। हमदान अपना फ़िशिंग रॉड दिखाएं सबको। फ़िश पकड़ रहे हैं वो। और हो चल देखा, चल पानी में डालें, पानी में डालें इसको। ये देखें हम मछ फ़िश आ रही कि नहीं आ रही। फ़िश आ रही है, फ़िश आ रही है, फ़िश आ रही है। हमदान हमदान फ़िश आ रही है, फ़िश आ रही है। ये हम फिर से डालेंगे इसको। आपको बताएंगे। बैठ जा, बैठ जा। फ़िश आएगी तो बाबा आपको बताएंगे। अब ना, अभी आप खींचे नहीं, फिर पुल नहीं करो। वो देखें चाचू ने पकड़ ली। ये देखें। अब किसकी बारी है? हमको अभी हमदान की बारी है। हम, आप बैठ जाओ। हम्म। ओ ये हमदान ने मछली पकड़ ली है। हमदान जल्दी से खींचो, हमदान ऊपर करें, ऊपर करें, ऊपर करें। और ये काफ़ी मेहनत के बाद हमदान ने मछली निकाल ली है अपने छोटे से फिश रॉड के साथ। बाहर निकालते वक्त हम शूट नहीं कर पाए, लेकिन ये भी काफ़ी है। हमदान एक मिनट। तो दोस्तों, ये वो जगह है जहाँ पे आप बड़ी मछली का शिकार कर सकते हैं। लास्ट ईयर हम लोग आते थे यहाँ पे, खड़े होकर शिकार करते थे और अच्छा शिकार लगता था। तो दोस्तों, ये हमारी आज की आखिरी मछली है। और फिर हमने तकरीबन 20-25 पकड़ लिए हैं। ये हमारा ये शिकार है। हमने लेट स्टार्ट किया क्योंकि हमारे पास सामान कम था, लेकिन फिर भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पकड़ ली। तो चलें फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते, किसी और जगह जाने की ट्राई करेंगे। हमदान, चलें, सबको अल्लाह हाफ़िज़ करें। अल्लाह हाफ़िज़।